Hello students, this is Rajveer here for explaining you the poem Rain on the Roof. This poem is composed by Kurt Scanning and this is poem number 3 from your Beehive book. This poem is written on nostalgia concept. Nostalgia means the remembrance of old memories and this is Kurt Scanning. He belongs from USA country. He is a very famous poet from USA. Now we see the introduction of the poem. वेन द स्काई इज कवर्ड विद डार्क क्लाउड्स, जब कभी ऐसा होता है कि जो स्काई होता है बिल्कुल डार्क क्लाउड से कवर होता है एंड इट स्टार्ट्स रेनिंग, अचानक से क्या होता है बारिश होनी स्टार्ट हो जाती है। हैव यू इवर लिसन, तो ऐसी कंडीशन में क्या हमने कभी सुना है द पैटर, व्हाट इज पैटर, पैटर मीन्स क्या है साउंड ऑफ रेन, तो क्या हमने कभी रेन की साउंड को सुना है ऑन द रूफ, रूफ पर। वाट थॉट्स फ्लैश थ्रू योर माइंड, तो कौन कौन से ऐसे थॉट्स होते हैं जो हमारे माइंड में फ्लैश होते हैं एज यू हियर दिस मेलोडी ऑफ नेचर, जब हम नेचर की इस मेलोडी को सुनते हैं, इस स्वीट साउंड को सुनते हैं, इस रेनफॉल की स्वीट साउंड को सुनते हैं तब। रीड द पोएम, तो क्या है पोम को हम पढ़ेंगे टू फाइंड आउट, पता लगाने के लिए व्हाट द पोइट ड्रीम्ड ऑफ, कि जो पोइट है वो क्या ड्रीम देखता है वाइल लिसनिंग टू द रेन, जब वो इस रेनफॉल की जो पैटरिंग है एक स्पेशल साउंड है उसको सुनता है तब। लेट्स सी द पोम। When the humid shadows hover over all the starry sphere and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. When the humid shadows hover, when the humid means क्या है full of moisture, shadows means क्या है clouds, hover means क्या है means घूमते हैं, ओवरऑल द स्टेरी स्पेयर्स, स्टेरी मीन्स क्या फुल ऑफ स्टार्स, स्पेयर्स मीन्स क्या स्काई, जब कभी भी बारिश से भरे हुए जो बादल हैं वो आकाश में घूमते हैं एंड द मेलनकोली डार्कनेस, एंड द मेलनकोली डार्कनेस जेंटली बीप्स इन रेनी टीयर्स, एंड द मेलनकोली मीन्स क्या फुल ऑफ सैडनेस, सैडनेस से फुल जो डार्कनेस है जो अंधेरी रात है, जेंटली बहुत ही जेंटल वे से बीप्स रोती है इन रेनी टेयर्स मीन्स क्या है बारिश रूपी आंसू में। व्हाट ए विलिश टू प्रेस द बिलो, व्हाट ए विलिश, विलिश मीन्स जॉय, कितनी खुशी की बात है टू प्रेस द बिलो, कि तकिया पे आराम से सर रख करके ऑफ द कॉटेज चैम्बर, उस कॉटेज चैम्बर में एक स्पेशल रूम में जो बेड पड़ा उस पर सो जाते हैं एंड लाई सो जाते हैं लिसनिंग टू द पैटर, उस बारिश की साउंड को सुनते हुए ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवर हेड। तो इन दिस स्टैंडा द पोइट इज सेइंग दैट इट इज़ वेरी ब्यूटिफुल सीन व्हेन the clouds which is full of rain hover into the sky and he listens the soft sound of rain when it rain falls, and it appears that as the night is beeping in the form of rain. Let's see the next stanza of this poem. Now let's see the second stanza of this poem. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and a thousand dreamy fancies into busy being start, and a thousand recollections weave their air threads into woof, as I listen to the patter of the rain upon the roof. एवरी टिंकल, टिंकल मीन्स क्या स्मार्ट साउंड ऑफ रेन ऑन द सिंगल, सिंगल मीन्स क्या है टाइल्स ऑन द रूफ, तो एवरी टिंकल हर एक जो छोटी सी साउंड है बारिश की ऑन द सिंगल्स मीन्स छत की जो टाइल्स पर पड़ रही है, हैज एन इको उसकी क्या है एक रिसाउंड सी आती है इन द हर्ट हमारे हर्ट में, एंड ए थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज, एंड ए थाउजेंड मीन्स हजारों हजारों, ड्रीमी फैंसीज मीन्स क्या है कल्पनाएं आती हैं, मीन्स फैंसीज वही इमेजिनेशंस आती हैं, इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट इस बिजी रेन में, एंड ए थाउजेंड रिकलेक्शंस और हजारों हजारों यादें आती हैं, एंड ए थाउजेंड रिकलेक्शंस बीप देयर एयर थ्रेड्स इनटू बूफ, एंड ए थाउजेंड रिकलेक्शंस हजारों हजारों जो यादें हैं बीप देयर एयर थ्रेड्स वो अपने धागों को बुनती हैं इनटू ए बूफ एक सिंगल कपड़े में, मीन्स क्या है यादें आ रही हैं पोइट के लिए। एज आई लिसन टू द पैटर, जब जब मैं सुनता हूँ, पैटर मीन्स क्या द साउंड ऑफ रेन उस बारिश की आवाज़ के लिए, ऑफ द रेन रेन की आवाज़ के लिए, अपॉन द रूफ छत के ऊपर। इन दिस स्टेंजा द पोइट इज सेइंग दैट व्हेन द रेन स्ट्राइक्स ऑन द सिंगल्स एंड क्रिएट्स ए साउंड्स, दिस साउंड्स reaches the heart and it pleases the poet, and this sound remembers the poet a thousands of old memories, and these memories consoles the poet
Let's see the third stanza and the last stanza of this poem. नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर. अब क्या होता है, पोइट की मेमोरी में उसकी मदर आती है, मदर की उसे अपनी याद आती है. एज सी यूज्ड इन ईयर्स एगोन, जैसा कि वो बिहेवियर किया करती थी कई वर्षों पहले. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स अर सी लेफ्ट देम टिल द डान. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स मीन्स ऑल चिल्ड्रंस इंक्लूडिंग पोइट हिमसेल्फ. तो पुराने टाइम में जब उसकी मदर सभी बच्चों के लिए, ठीक है, अर सी लेफ्ट देम टिल द डॉन मीन्स अच्छे से सुला देती थी. ओह फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, लेकिन फिर भी वो बहुत ही ज़्यादा शौकीन थी, बहुत अच्छे से पालती थी. ऑन मी मीन्स पोइट के लिए. एज आई लिसन टू दिस रिफ्रेन, जब मैं इसको सुनता हूँ. नो अर्सी लेफ्ट देम टिल द डॉन, ओ फील हर फंड लाइक ऑन मी. तो कि क्या है, उसी पोइट को याद आ रही अपनी मदर की. एज आई लिसन टू दिस रिफ्रेन, जब मैं इस बारिश की आवाज़ को सुनता हूँ. दिस इज प्लेड अपॉन द सिंगल्स, जो इन टाइल्स के ऊपर जो बारिश साउंड क्रिएट कर रही है. बाय द पैटर ऑफ द रेन, इस रेन की पैटरिंग के द्वारा. In the last stanza, the poet remembers his mother. His mother used to love him very much, although she also loved all the children. And this sound of rain is remembering his mother. That's all from my side. Let's see a very interesting video based on this poem. Keep watching this and पोएम पढ़ेंगे वो बहुत छोटी सी है. इसका नाम है रेन ऑन द रूफ और इसके पोएट हैं कोएट्स कैनी. जैसा कि हमें पोएम के टाइटल से पता चल रहा है, ये पोएम बारिश पर है. तो चलो इस बारिश को शुरू करते हैं. पोएट को बारिश बहुत पसंद है. वो कहता है जब बारिश की बूंदें ऊपर से गिरती हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे आसमान रो रहा हो. वो यहाँ बूंदों को टीयर्स से कंपेयर कर रहा है. वैसे इससे याद आया, जब मैं छोटा था तब मैं सोचता था कि बारिश होने का मतलब है कि भगवान ऊपर से सुसु कर रहे हैं. तो यहाँ ह्यूमिड शैडोज घने बादलों को बोला है और स्टेरिस्फेयर आसमान में स्टार्स को सिंबलाइज करते हैं. तो पोएट कहता है जब अंधेरी रात में घने बादल चारों तरफ घूमते हैं तब आसमान अपने टीयर्स से यानी बारिश से अपनी सैडनेस रिफ्लेक्ट करता है. यहाँ बादलों की डार्कनेस को पर्सोनिफाई किया है ह्यूमन सैडनेस से. पर्सोनिफिकेशन एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें एक नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग माना जाता है. पोएट खुद को लकी मानता है क्योंकि वो अपने चैम्बर यानी बेडरूम में आराम से बारिश के गिरने की आवाज को सुन सकता है. पैटर गिरने की आवाज को बोला गया है. पोएट कह रहा है कि जब भी छोटी छोटी बूंदें शिंगल्स पे गिरती हैं यानी वुडन टाइल्स पे गिरती हैं तो यही आवाज उसके दिल में भी गूंजती है. यहाँ पर एक लाइन है, एंड 1,000 रिकलेक्शंस वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वुफ. इसका मतलब है कि पोएट की पास्ट मेमोरीज उसे फिर से याद आने लगती हैं जैसी वो रेन ड्रॉप्स की आवाज को सुनता है. वैसे मुझे तो बारिश में बस 2 चीजों की याद आती है, फुटबॉल और पकौड़े. अब पोएट को उसकी मम्मा के साथ जुड़ी बचपन की मेमोरीज याद आती हैं क्योंकि अब वो नहीं रही. उसकी माँ रात भर उन्हें देखती रहती थी
जब वो अपने सपनों में खोए हुए होते थे। डार्लिंग ड्रीमर्स, पोएट और उसके भाई बहनों को बोला गया है। अब जब भी वो बारिश की आवाज़ सुनते हैं तो उन्हें लगता है कि उनकी माँ उन्हें देख रही है, जैसे वो बचपन में देखा करती थी।